तुसी देख रहे हो जी प्राइम एशिया टीवी। मैं अमृतपाल सिंह तुहाडा स्वागत करदा जी प्रोग्राम प्राइम हैल्थ दे विच, जिहदे विच अज साडे नाल फिर तो एक खास मेहमान जुड़ चुके ने, डॉक्टर अमित सूद, जो कि बॉम्बे दे वेट लॉस ट्रेंड सर्जन ने और एशिया चो गोल्ड मेडलिस्ट बैरियाट्रिक सर्जन ने। तो आओ सब तो पहला असीं उन्हां दा स्वागत करदे हां जी। डॉक्टर साहब बहुत बहुत स्वागत है जी। थैंक यू अमृतपाल जी, एंड थैंक यू एक बार सारे प्राइम एशिया दे व्यूअर्स नूं अज सानूं फिर सुनन दे लई इस प्राइम हैल्थ दे शो च। असी फिर अज एक कोशिश करांगे अपने वालों कि असी लोगों नूं अज फिर थोड़ी जी अवेयरनेस करिए, जिहड़े भी टॉपिक्स अज साडे लई तुसी जागरूकता कराना चाहते हो साडे थ्रू जी। डॉक्टर साहब, असी जदों तुसी पिछली बार आए सी तां असी मोटापे नाल संबंधित ही प्रॉब्लम सीगियां जिहड़ियां उन्हां नूं डिस्कस कीता सी कि मोटापा किहड़ियां किहड़ियां अलामतां नाल लैके आंदा, जिहदे चों असी घराड़िआं नाल संबंधित बीमारी, मतलब घराड़िआं नाल जे कोई बंदा ग्रस्त है तां उहनूं डिस्कस कीता, ਅਤੇ ਦੂਸਰਾ ਅਸੀਂ ਟੋਪਿਕ ਸੀ ਅਸੀਂ ਹਾਈਪਰ ਟੈਂਸ਼ਨ ਨੂੰ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤਾ। ਸੋ ਉਸੇ ਕੜੀ 'ਚ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਜੀ ਕਿ ਮੋਟਾਪਾ ਹੋਰ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਕਾਰਨ ਬਣਦਾ, ਹੋਰ ਦੂਜੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦਾ ਕਾਰਨ ਬਣਦਾ ਜੀ? ਜੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਮੋਟਾਪਾ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਫੀਮੇਲਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜੀ, ਔਰਤਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਇਨਫਰਟੀਲਿਟੀ ਜੀ, ਹਾਈਪੋਥਾਇਰਾਇਡਿਜ਼ਮ ਜੀ, ਐਂਡ ਜੁਆਇੰਟ ਪੇਨਸ ਜੀ, ਇਹ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਔਰਤਾਂ ਇਹ ਤਿੰਨ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਮੋਟਾਪੇ ਨੂੰ ਡਿਸਕਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਐਂਡ ਇਹਦੇ 'ਚ ਬਹੁਤ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਵੀ ਕਾਰਨ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਸਾਇੰਸ ਨੇ ਇੰਨੀ ਤਰੱਕੀ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹਜੇ ਵੀ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਐਂਡ ਆਈ ਫੀਲ ਕਿ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫੋਲਟ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਟ ਇਜ਼ ਇਹ ਡਿਊਟੀ ਹੈ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡਰਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਦਾ ਜਾਗਰੂਕਤਾ ਕਰਾਈਏ ਜੀ, ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣ ਅਤੇ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਤੋਂ ਮੁਕਤ ਹੋ ਪਾਉਣ ਜੀ, ਰਾਦਰ ਦੈਨ ਕਿ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇਹਨਾਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਤੋਂ ਜੂਝਦੇ ਰਹਿਣ ਜੀ। ਜੀ ਜੀ। ਸੋ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਇੱਕ ਪੁਆਇੰਟ ਆਊਟ ਕੀਤਾ ਕਿ ਹਾਈਪੋਥਾਇਰਾਇਡਿਜ਼ਮ, ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਥਾਇਰਾਇਡ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਜੀ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਬੜੇ ਭਰਮ ਭੁਲੇਖੇ ਆ ਜੀ, ਔਰ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਕਈ ਮੈਂ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਬਹੁਤ ਮੋਟੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸਾਡਾ ਥਾਇਰਾਇਡ ਖਰਾਬ ਆ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਮੋਟੇ ਹੋ ਗਏ ਆ ਜੀ। ਯੈਸ ਯੈਸ। ਤਾਂ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਡਾਕਟਰ ਹੋ, ਸਰਟੀਫਾਈਡ ਡਾਕਟਰ ਹੋ, ਕੁਆਲੀਫਾਈਡ ਡਾਕਟਰ ਹੋ, ਤੋ ਇਸ ਮਿਥ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰੋ ਜੀ ਕਿ ਇਹਦਾ ਕੀ ਕਾਰਨ ਮੋਟਾਪੇ ਕਰਕੇ ਥਾਇਰਾਇਡ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂ ਥਾਇਰਾਇਡ ਦਾ ਕਾਰਨ ਕਰਕੇ ਮੋਟਾਪਾ ਹੁੰਦਾ ਜੀ? ਮੈਂ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਬੜੀ ਕਾਮਨ ਹੈ ਜੀ, ਜਿਹੜੇ ਕੋਈ ਵੀ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਆਉਂਦੇ ਆ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਉਹ ਪੁੱਛਦੇ ਆ ਕਿ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰਾ ਥਾਇਰਾਇਡ ਘੱਟ ਹੈ ਜੀ, ਥਾਇਰਾਇਡ ਦੇ ਲੈਵਲ ਘੱਟ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਗੋਲੀ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਵੇਟ ਵਧਿਆ ਹੋਇਆ। ਬਟ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਇਨਫੋਰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਮਿਲਦੀ ਜੀ। ਸੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਹਾਈਪੋਥਾਇਰਾਇਡਿਜ਼ਮ ਜੀ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਥਾਇਰਾਇਡ ਗਲੈਂਡ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛਿਆ ਮੈਨੂੰ, ਇਹ ਸਾਡੀ ਨੈਕ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਜੀ, ਇਹ ਥਾਇਰੋਕਸਿਨ ਬਣਾਉਂਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਥਾਇਰੋਕਸਿਨ ਇਜ਼ ਲਾਈਕ ਇਹ ਚਾਬੀ ਹੈ ਇੱਕ ਕਮਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਣ ਦੇ ਲਈ ਜੀ, ਲਾਈਕ ਜਿਵੇਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਮਰਸੀਡੀਜ਼ ਕਾਰ ਹੈ ਜੀ, ਜੇ ਮਰਸੀਡੀਜ਼ ਦੀ ਚਾਬੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇ ਯੂ ਕਾਂਟ ਓਪਨ ਦਾ ਕਾਰ ਜੀ। ਤੋ ਥਾਇਰੋਕਸਿਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਹਾਰਮੋਨ ਜਿਹੜਾ ਥਾਇਰਾਇਡ ਗਲੈਂਡ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇਹ ਹਰ ਬੋਡੀ ਦੇ ਸੈੱਲ ਨੂੰ ਚਲਾਉਂਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਬਟ ਇਹ ਚਲਾਉਂਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਸਪੈਸੀਫਿਕ ਬੋਡੀ ਵੇਟ ਦੇ ਲਈ ਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਸਾਡਾ ਨੋਰਮਲ ਬੋਡੀ ਵੇਟ ਹਾਈਟ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ 60-70 ਕੇਜੀਜ਼ ਜੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਡਿਪੈਂਡਿੰਗ ਤੁਹਾਡਾ ਏਜ ਕੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਵੇਟ ਕੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਹਾਈਟ ਕੀ ਹੈ ਜੀ, ਸੋ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ BMI ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਪਿਛਲੇ ਸ਼ੋਅ 'ਚ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ BMI 32.5 ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਹੈ ਜਾਂ 35 ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮੋਰਬਿਡ ਮੋਟਾਪਾ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਹਦਾ ਵੇਟ ਦੇ ਨਾਲ ਮੋਟਾਪਾ ਹੋਰ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਜਦੋਂ ਹਾਈਪੋਥਾਇਰਾਇਡਿਜ਼ਮ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਥਾਇਰੋਕਸਿਨ ਬਣਨੀ ਹੈ ਥਾਇਰਾਇਡ ਗਲੈਂਡ ਨੇ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਸ਼ਮਤਾ ਹੈਗੀ ਹੈ 60-70 ਕਿਲੋ ਦੇ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਲਈ ਥਾਇਰੋਕਸਿਨ ਬਣਾਉਣਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਆਪਣਾ ਵੇਟ ਵੱਧ ਗਿਆ ਜੀ, ਅਤੇ ਉਹ ਥਾਇਰਾਇਡ ਗਲੈਂਡ ਵੀ ਇੰਨੀ ਥਾਇਰੋਕਸਿਨ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਪਾਉਂਦਾ, ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਸਪਲੀਮੈਂਟੇਸ਼ਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਥਾਇਰਾਇਡ ਦੇ ਟੈਸਟ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਵੇਟ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਨਵੇਰੀਏਬਲੀ ਹਾਈਪੋਥਾਇਰਾਇਡਿਜ਼ਮ ਡਿਟੈਕਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ TSH ਵਧਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਅਤੇ T3-T4 ਆਲਮੋਸਟ ਨੋਰਮਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕਈ ਵਾਰ ਉਹ ਵੀ ਘਟਿਆ ਹੁੰਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਥਾਇਰੋਕਸਿਨ ਦੀ ਗੋਲੀ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜੀ,
25 माइक्रोग्राम्स तो लैके 50, 100, 200 तक भी चली जाती हैं। तो इहदा रीज़न सिर्फ यही नहीं होंदा कि तुहाडा थायरोक्सिन बॉडी च घट है तां करके वेट वध गया, ठीक है जी। पर जे वेट वध्या होया है तां करके वो थायरॉयड ग्लैंड इन्नी थायरोक्सिन बना ही नहीं पाता। जे थायरोक्सिन बननी है फॉर दैट एज हाइट फॉर 60 kgs तो 120 kg लई थायरॉयड ग्लैंड भी जवाब दे जाता है। तो लोगों नू यही हमेशा एक मिथ हुंदी है कि जस्ट बिकॉज कि सानू हाइपोथायरॉयडिज्म है तो साडा वेट ज़्यादा है, नहीं, बिकॉज वेट ज्यादा हो जाता है तो थायरॉयड ग्लैंड इन्नी थायरोक्सिन नहीं बना पाता। जी असी वेट घटा लिए बाय एनी मेजर्स, बी डाइट, बी एक्सरसाइज और ओकेजनली सर्जरी, ठीक है, जे किसी नू एक्चुअली लोड है जे असी रिकमेंड करिए, तो जो वेट घटता है तो हम घटते वेट च सानू सप्लीमेंटेशन की भी जरूरत नहीं पैंदी, ठीक है जी। तो जिहड़ा साडा थायरॉयड ग्लैंड है वह उन्नी थायरोक्सिन नाल ही शरीर नू चला पाता है, ठीक है। तो 60% तक वेट कटन दे नाल थायरोक्सिन की डोज भी कट जाती है जिन्हां नू पहला डोज की जरूरत होंदी है या बंद भी हो जाती है। सो दिस इज़ हाउ असी सोचते हैं। सैकेंडली कई बार हाइपोथायरॉयडिज्म प्राइमरीली हुंदा है, ठीक है जी, नॉट विद ओबेसिटी। द प्राइमरी हाइपोथायरॉयडिज्म दे विच थायरॉयड ग्लैंड थायरोक्सिन बनांदा ही नहीं, ठीक है जी। उहदे नाल जिहड़ा वेट वधदा है उहदे फीचर्स बहुत अलग तरह के होंदे है, ठीक है जी। उहदे च फेस दी फीचर्स अलग होंदे है, अखां दी फीचर्स अलग होंदे है, स्किन दे फीचर्स अलग होंदे है। मतलब हुण तुसीं देखिया होएगा जिन्हां दा वेट ज़्यादा होंदा उहनां नूं गर्मी लगती है, उहनां नूं कदे ठंड नहीं लगती, पर जिहड़ा हाइपोथायरॉयडिज्म करके जिन्हां दा वेट वधदा उहनां नूं ठंड लगती है, दे आर वेरी स्लगिश, ठीक है जी। सो दैट इज़ अ मेडिकल टर्मिनोलॉजी कि हाइपोथायरॉयडिज्म दे नाल जिहड़ा वेट वध्या दैट इज़ डिफरेंट एंड दैट इज ओनली जिहड़ा परसेंटेज मैं कहां सिंगल डिजिट्स दे विच ओह परसेंटेज है, ठीक है जी। पर जे मैं दूसरी चीज़ दे बारे गल करां कि वेट दे नाल थायरोक्सिन दी रिक्वायरमेंट पूरी नहीं हो पा रही तां करके असीं उहनूं हाइपोथायरॉयडिज्म कह दिंदे हैं, दिस परसेंटेज इज इन डबल फिगर्स, ओके जी। सो दैट्स अ डिफरेंस, सो ये जानना बहुत जरूरी है। लोकी कई बार सालों साल जी थायरोक्सिन दी गोली खांदे है, वेट ज्यादा हुंदा है, यही सोचते हैं कि साडे थायरॉयड ग्लैंड च नुक्स पिया होया। ये तो तुसी डॉक्टर साहब बहुत वधिया जानकारी दित्ती, क्योंकि जे मैं अपने तौर पर देखा तो मैनू भी इस चीज़ बारे मतलब मैं इदा ही सोचता सी जिदा तुसी दस्या, पर एक कहानी कुछ उल्टी है होर तरीके नाल है, क्योंकि साडे बहुत सारे जिहड़े बाहरों भी रिश्तेदार आते हैं या जिन्हां नाल गल करन दा मौका मिलता, तो मैं लगता नहीं कि 80 या 90% तो घट जिहड़ियां लेडीज़ हैगियां उन्हां नू ये इस बीमारी तो ग्रस्त नहीं, ट्रू, या कोई गोली खांदियां नहीं ने। तो इस बहुत वधिया जानकारी सी जी, बहुत बहुत शुक्रिया जी। मैं अपने दर्शकों नू दसना चाहूँगा कि अगर तुहाडे हाइपोथायरॉयडिज्म नू लैके थायरॉयड ग्लैंड दे इमबैलेंस नू लैके जे कोई होर भी प्रश्न ने तां तुसी डॉक्टर साहब ना उन्हां दे परसनल नंबर के उत्ते संपर्क कर सकते हो ताकि तुसी होर जानकारी लै सको। तो मैं चाहूँगा डॉक्टर साहब तुसी एक बार अपना नंबर शेयर कर दो जी, परसनल नंबर। हाँ जी, जे किसी ने भी मेरे नाल इस प्रॉब्लम नू लैके डिस्कशन चाहते है या कोई भी सवाल है तो मैनू 7341010899 ते कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो बाकी मेरी वैबसाइट www.dramitsood.com ते भी व्यू कर सकते हो एंड दैन उत्थे भी साड़ी टीम नाल कनैक्ट किया जा सकता है। मैं अपने दर्शकों लिए एक बार फिर तो नंबर साझा कर जा रहा ताकि तुसी डॉक्टर साहब ना हाइपोथायरॉयडिज्म या मोटापे नू लैके कोई भी प्रश्न तुसी तुहाडे ज़हन च आउंदे ने तां तुसी उन्हां नू संपर्क कर सको। मैं एक बार पंजाबी च बोल रहा जी, नंबर 7341011899 ये डॉक्टर साहब के नंबर पर तुसी संपर्क कर सकते हो जी 24 घंटे जो मर्जी इन्हों कॉल करके, डॉक्टर साहब या इन्हें कोई असिस्टेंट थोड़ा इस चीज़ के उत्ते शर्तिया तौर पर कोई ना कोई जवाब देंगे। इस नाल ही वेला हो चला जी एक ब्रेक का, तुसी देखते रहना प्राइम एशिया टीवी, हुणे मिलदे आ जी। ब्रेक तो बाद स्वागत है जी थोड़ा प्रोग्राम प्राइम हेल्थ के, जिद असी डॉक्टर अमित सूद तो मोटापे नाल संबंधित प्रॉब्लम की जानकारी लै रहे सी। आओ उस जानकारी नू थोड़ा होर वाधा करते हैं। डॉक्टर साहब जिहड़ा असी प्रोग्राम के स्टार्ट जिद्दां असी डिस्कस किया और तुसीं सानूं दस्सिया कि मोटापे नाल संबंधित एक होर बड़ी वड्डी बीमारी है जिहदे कई इंप्लीकेशन हो सकते हैं जी, इनफर्टिलिटी, राइट, अगर मैं गलत नहीं हाँ, तो थोड़ी जी इस पर जानकारी दिओ जी कि जिहड़ी इनफर्टिलिटी है जिहनूं बांझपन असीं कहिंदे आ, मोटापे नाल उहदा की सिद्धे तौर पर संबंध है जी।
बेसिकली ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है साड़ी आज दी सोसाइटी दे विचे जी, इनफर्टिलिटी स्पेशली यंग फीमेल्स दे विचे जी, जिन्हां दी जिन्हां दा व्याह होया हुंदा है एंड उन्हां नूं बच्चा नहीं हो रहा हुंदा। ठीक है जी। ते वैसे भी जे असी कहीए अज दी लाइफ स्ट्रेसफुल है जी, असी देखिया गया है कि पहला नालों ईवन जिहड़े फिट पेशेंट्स है जिहड़े पतले पेशेंट्स है उन्हां नूं भी स्ट्रेस दे कारण कई बार इनफर्टिलिटी दे इशूज आते हैं। ठीक है जी। पर ये इशूज हमेशा डबल हो जाते हैं जदों वेट भी नाल होंदा है। ओके। ऑलमोस्ट डबल द मैगनीट्यूड जी। इहदे च बहुत कारण होंदे है, स्पेशली तुहाडा लाइफ स्टाइल की है, तुसी स्ट्रेस किन्ना लैंदे हो, तुहाडी डाइट किस तरह की है, तुहाडा स्लीप पैटर्न किस तरह का है। ठीक है जी। ये सब तो कारण हो गए जिहड़े किसी हद तक पेशेंट अपने आप ठीक कर सकता है। ठीक है जी। जे किसी की स्लीप डिप्राइवेशन है वो ठीक हो जाएगी, लाइफ स्टाइल ठीक हो जाएगा, मूड बैलेंस ठीक हो जाएगा, जॉब प्रोफाइल चेंज हो जाएगा, जिहड़ा साडे मन नू मूड नू ठीक करता है। पर जिहड़ा एक मोटापा है जी, जिहड़ा इहदे नाल जुड़िया हुंदा है, वो कई बार ठीक असी नहीं कर पाते अपने आप, क्योंकि वो एक इंडिपेंडेंट रिस्क फैक्टर बन जाता है। जे बाकी चीज़ा ठीक भी हो जाए, ये बॉडी का बैलेंस ठीक नहीं होने दिता। ठीक है जी। बिकॉज इनफर्टिलिटी जो असी कहने हैं फीमेल्स के विचे नॉर्मल फर्टिलाइजेशन के प्रोसैस के विचे ओवरी जिहड़ी हैगी है जिहड़ी जिहनूं असी अंडेदानिया कह दिंदे जी, अंडेदानिया अंडे बनांदियां जी, एट एवरी मंथली साइकिल ये जिहड़े एग्स है ये ओवरीज चो निकलते हैं। ठीक है। ते ये फिलोपियन ट्यूब्स आ जाते हैं जिथे फर्टिलाइजेशन होके नॉर्मली एम्ब्रियो बन जाता है, ते बच्चे दी कंसेप्शन जिन्हों असी कह दिंदे हैं कि फीमेल्स दे विच प्रेगनेंसी पॉजिटिव हो गई है। ठीक है जी। ओके। जिन्हां दा वेट ज़्यादा होंदा है उन्हां दे विच ओवरीज एग्स नहीं बना पाउंदियां। ठीक है जी। जे ओह बनांदियां भी हैं ते ओह एग्स फिलोपियन ट्यूब्स च नहीं जा पाउंदे, जिहदे करके इनफर्टिलिटी दे नाल असी इहनूं पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम कह दिंदे हैं, कि जिन्हां दी अंडेदानियां च मल्टीपल सिस्ट बनिया हुई हैं, पॉलीसिस्टिक है, अंडे बनते जरूर है पर वह बाहर नहीं आ पाते। ठीक है। वो नाल जो स्किन चेंजेस हो जाते हैं इनफर्टिलिटी के नाल, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम के नाल स्किन थोड़ी डार्क हो जाती है, फीमेल्स के फेस के उत्ते थोड़े जे बाल आ जाते हैं। ठीक है जी। तो देखा गया है कि ये पेशेंट्स बहुत ट्रीटमेंट करवाते हैं, बहुत गायनेकोलॉजिस्ट तो इनफर्टिलिटी स्पैशलिस्ट को जाते हैं जी, कि मल्टीपल IVF साइकिल्स होंगे है जी, उहदे नाल उहनां नूं दस्सिया जांदा है, समझाया जांदा है, ड्रग्स दित्तियां जांदियां है, बट जदों तक वेट नहीं घटदा 80% सक्सैस नहीं मिलती। ठीक है जी। क्योंकि ये भी देखा गया है कि जदों जे 20% सक्सैस मिल भी जाती है जिन्हां दा वेट ज़्यादा होंदा है जिहड़े IVF दे पासे चले जाते हैं, कि जे मदर दा वेट एट द टाइम ऑफ कंसैप्शन प्रेगनेंसी ज़्यादा है ਉਹ ਬੱਚੇ ਦੇ ਵੇਟ ਨੂੰ ਤੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਆਊਟਕਮ ਨੂੰ ਐਡਵਰਸਲੀ ਇਫੈਕਟ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਮਾਂ ਦਾ ਵੇਟ ਐਟ ਦ ਟਾਈਮ ਆਫ ਪ੍ਰੈਗਨੈਂਸੀ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਗੁੱਡ। ਜੇ ਮਾਂ ਦਾ ਵੇਟ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਨੈਚੁਰਲੀ ਪ੍ਰੈਗਨੈਂਸੀ ਹੋਣਾ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ ਜੀ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਆਰਟੀਫਿਸ਼ਲ ਤਰੀਕਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰ ਵੀ ਲਈਏ ਫਿਰ ਵੀ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਬੱਚੇ ਦੀ ਗਰੋਥ ਮਾਂ ਦੇ ਗਰਭਾਸ਼ਯ ਚ ਜੀ ਉਹਦਾ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਤੇ ਫਾਈਨਲ ਆਊਟਕਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕੁਆਲਿਟੀ ਕੰਪਰੋਮਾਈਜ਼ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਪਰ ਜੇ ਆਪਾਂ ਵੇਟ ਹੀ ਘਟਾ ਲਈਏ ਜੀ, ਵਿਚ ਇਜ਼ ਅ ਵੈਰੀ ਬਿਗ ਫੈਕਟਰ ਜੀ, ਜੇ ਵੇਟ ਘਟ ਜੇ ਤੇ ਆਈ ਥਿੰਕ ਮੋਸਟ ਆਫ ਦਾ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਨੂੰ ਨਾ ਹੀ IVF ਦੇ ਪਾਸੇ ਚੱਲਣਾ ਪਏਗਾ, ਤੇ ਜੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੰਸੈਪਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ, ਤੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਹੈਲਥ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗਰਭਾਸ਼ਯ ਚ ਹੋਣਾ ਹੈ ਜੀ ਵਿਦ ਕੰਸੈਪਸ਼ਨ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਡਿਲੀਵਰ ਹੋਣਾ ਹੈ ਉਹਦਾ ਆਊਟਕਮ ਇਜ਼ ਮੱਚ ਮੱਚ ਬੈਟਰ। ਇਹ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ 'ਚ ਦੇਖਿਆ ਹੈ, ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਆਉਂਦੇ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਹਤਾਸ਼ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਐਂਡ ਵੀ ਟੈਲ ਦੈਮ ਐਂਡ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਉਸ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮਿਲਵਾਉਂਦੇ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਯੈਸ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਇਹ ਵੀ ਮਿਰੇਕਲ ਹੈ ਸਾਇੰਸ ਦਾ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਮੈਂ ਚਾਹੂੰਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਰੀਅਲ ਲਾਈਫ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੋਟਾਪਾ ਹੋਣ ਦੇ ਕਾਰਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੈਗਨੈਂਟ ਹੋਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਰਹੀ ਸੀ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸੁਜੈਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੈਲਪ ਕੀਤੀ, ਕੀ ਚੇਂਜਸ ਆਈਆਂ ਸਨ? ਮੈਂ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਕੋਈ ਇੱਕ ਦੋ ਕੇਸਿਸ ਜਿਹੜੇ ਤਾਂ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇੰਸਪਾਇਰ ਕਰ ਸਕਣ
अगर तुसी इस प्रॉब्लम ना ग्रस्त हो तो तुसी उस चीज़ ना रिलेट कर सको कि डॉक्टर साहब थोड़ी भी मदद कर सकते जिस दिन दूजे की मदद की। हाँ मेरी वैसे तो बहुत केसिस हैगे है जेडे रूटीन च होंगे है, बट देर आर फ्यू दो तीन केसिस है जेडे दे आर वेरी क्लोज टू माई हार्ट जी। एक पेशेंट है शी इज़ विद स्टिल विद अस, ठीक है जी, ते मैनू 3 साल पहला मिले एंड उदो उन्हां दा वेट बहुत ज़्यादा सीगा, ऑलमोस्ट 110 kgs एंड उन्होंने कोई बच्चा नहीं सीगा एंड बहुत डॉक्टर्स नू मिले, बहुत दवाइयाँ खादिया एंड यू नो इनफर्टिलिटी की ट्रीटमेंट भी कराई जी। ते आई टोल्ड देम कि बई ये तुहाडा जदों वेट घटेगा फिर ही कंसैप्शन होएगी जी। तो वो मैनू ये भी कहते रहे कि साढ़े जी फीमेल डॉक्टर्स है गायनी वाले तो इनफर्टिलिटी वाले वो भी यही कह रहे हैं कि वेट घटा लो जी, ता करके वेट नहीं थोड़ा घट रहा तो थोड़ा IVF भी नहीं हो पा रहा, ठीक है, बट कोई सोल्यूशन कोई उन्होंने दस नहीं रहा। अच्छा जी। तो जो मैं उन्होंने ऑफर किया कि सर्जिकली भी वेट घटा सकते हैं जे थोड़े तो मेडिकल मेजरस के नाल लाइफस्टाइल तो डाइट नाल वेट नहीं घट रहा जी, जड़ा हमेशा असी पहला हमेशा एडवोकेट करते हैं हर पेशेंट्स नू, उस तो बाद ही असी सर्जरी रिकमेंड करते हैं एंड उन्होंने वो डिसीजन लेंदे लेंदे 3 साल लगाते। अच्छा जी। व्हेन शी सॉ मी फर्स्ट शी वाज 110 kgs जी, 3 सालों के बाद वो 122 किलो च मेरे को वापस आए जी कि डॉक्टर साहब हुण आई एम वेरी अपसैट जी कि मैं हुण ये करना ही करना है। अगे तो मैनू होर प्रॉब्लम सीगियां, हुण मेरे पीरियड्स भी बंद हो गए हैं, ठीक है जी, बिकॉज जिहड़ी PCOD है जिहड़ी आपां डिस्कशन कीती है जी, ये अंडे तो रोकदी है ओवरीज चो मोटापे दे नाल जी, ते पीरियड्स भी खराब कर देंदी है, ठीक है। सो फाइनली शी सबमिटेड हरसेल्फ टू मी कि डॉक्टर साहब हुण तुसी करो। सो मैं उन्हां दी वेट लॉस सर्जरी कीती जिहदे च इस चीज़ का बहुत ख्याल रखा गया कि शी इज़ यंग जी, उन्हां दा वेट घटाना है जी, वेट घटाने दे नाल एंड ऑब्जेक्टिव ये है कि उन्हां दा मंथ दे साइकिल्स रेगुलर हो जाए जी, उन्हां दी ओवरीज चंगे एग्स बना पान जी, उन्हां दी कंसेप्शन हो जाए, कंसेप्शन होन तो बाद शी शुड बी एबल टू कैरी हर प्रेगनेंसी जी एंड शी शुड बी एबल टू डिलीवर अ हेल्दी बेबी, ठीक है जी, एंड उन्हां दा मदरहुड जी भी चंगा रहे विद द वेट लॉस सर्जरी, ठीक है। सो इन्हां सारियां चीज़ां नूं सोचते हुए जी व्हेन आई ऑफर्ड हर अ सर्जरी, इस गल नूं 20 साल तो उपर हो गया जी, शी लॉस्ट अराउंड 45 to 46 kgs जी एंड अज मैं गल शेयर कर रहे हैं शी इज़ नाउ 7 months प्रेगनेंट जी, राइट, ते असी भी वेट कर रहे हैं कदे वो सानू ये चंगी खुशखबरी सुनाएंगे जी एंड दे आर वेरी हैप्पी जी। सो देयर लाइफ हैज चेंज, ते उन्होंने हुण जदों शी शेयर्ड विद द होल फैमिली कि भी मैनू पहला ही बहुत स्टैप लै लेना चाहिदा सीगा जी, ते कई बार पेशेंट्स ही अगे दे अगे सारे नू अवेयर करदे है जी, ते असी भी यही कोशिश हुंदी है कि असी रियल लाइफ एक्सपीरियंस सारे नाल शेयर करिए ते लोकां नू मोटिवेट करिए टू कम फॉरवर्ड जी, टेक हेल्प कि जिहदे नाल असी तुहाडी लाइफ नू होर बेहतरीन बना पाईए, ठीक है जी। या सो डॉक्टर साहब तुसीं बहुत वधिया जानकारी दित्ती जी सानूं इस प्रोग्राम दे विच। सो मैं अपने दर्शकां नू इह दसणा चाहूँगा कि ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਅਗਰ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਤੋਂ ਗ੍ਰਸਤ ਹੋ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੋਟਾਪੇ ਨਾਲ ਸਿੱਧੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸੰਬੰਧਿਤ ਨੇ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਡਾਕਟਰ ਅਮਿਤ ਸੂਦ ਨੂੰ ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਪੂਰੀ ਉਹਦੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸੰਪਰਕ ਨੰਬਰ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਦਾ ਐਡਰੈਸ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸਿੱਧੇ ਸੰਪਰਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਔਰ ਆਪਣੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਨੂੰ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਸਮਾਂ ਸਮਾਪਤ ਹੁੰਦਾ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸਟੂਡੀਓ ਆਉਣ ਲਈ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਅਮਿਤਪਾਲ ਜੀ ਐਂਡ ਥੈਂਕ ਯੂ ਟੂ ਆਲ ਦਾ ਵਿਊਅਰਸ ਅੱਜ ਦਾ ਸਾਡਾ ਸ਼ੋਅ ਦੇਖਣ ਦੇ ਲਈ, ਅਤੇ ਵੀ ਵਿਲ ਬੀ ਵੈਰੀ ਹੈਪੀ ਕਿ ਜੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਇਸ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਅਤੇ ਸਾਡੀ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਬਿਹਤਰੀਨ ਬਣਾ ਪਾਈਏ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਐਵਰੀਵਨ ਫੋਰ ਵਾਚਿੰਗ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸ਼ੋਅ ਦਾ ਸਮਾਂ ਸਮਾਪਤ ਹੁੰਦਾ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਅਹਿਮ ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਲੈਂਦੇ ਰਹਾਂਗੇ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦੇ ਰਹਾਂਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਰਹਿਣਾ ਜੀ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ TV, ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ।